हम देखेंगे इनमें से कौन सा एनिमल हमें ब्रूटल तरीके से मार सकता है। काफी मजा आएगा और आपको काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा। इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपके पास 3 सेकंड है। 1 2 3। आई होप आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, जंगली सुअर, अगर ये हमारे पास आया हमारा सर फाड़ देगा। इसके बाद है जैगुआर। जैगुआर तो सबसे ब्रूटल तरीके से मार दिया यार गाइस। इसके बाद है टाइगर। टाइगर अगर हमारे सर पे काटा तो यार हड्डी फाड़ देगा पूरा। इसके बाद है हिप्पो। अरे भाई हिप्पो तो नहीं करेगा कुछ। अरे यार हिप्पो तो सबका बाप निकला यार, गर्दन ही अलग कर दिया। एलिफेंट। एलिफेंट से शायद से कुछ नहीं करेगा। अरे यार एलिफेंट ने भी खोपड़ा फाड़ दिया यार।